हेलो एवरीवन। आज हम बात करते हैं फॉरएवर लिविंग इम्यूनिटी बूस्टर फॉरएवर आल्यूटर्म के बारे में, जिसकी दो मेन इंग्रेडिएंट्स है टर्मरिक एंड एलोवेरा जेल। एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी ऑक्सीडेंट ये सब प्रॉपर्टी इसमें है। ये जर्म फाइटर भी है। ये प्रोडक्ट ग्लोबली पैटेंटेड है। देखिए, इसका मतलब फॉरएवर के अलावा इसकी कोई कंपनी कॉपी नहीं कर सकती है। इसकी एक टैबलेट की अंदर इतनी पावर है जितनी कि 30 ग्लास हल्दी वाले मिल्क की होती है। ये प्रोडक्ट कॉफ एंड कोल्ड के रिलीवर है। इसको आप ब्लड प्यूरिफिकेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं, डाइजेशन इम्प्रूव के लिए यूज़ कर सकते हैं, माउथ फ्रेशनर के लिए, ओरल हाइजीन के लिए और स्किन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें शुगर की क्वांटिटी बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में या स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू।